छोटा सा बच्चा गुस्से में इस गुंडे के ऊपर पानी फेंक देता है। सभी लोग इस आदमी से घिन करने लगते हैं क्योंकि उस पानी से गंदी बदबू आ रही। देखते ही देखते इसका टकला चमकने लग जाता है। अचानक इसके आदमी लोग इसे घेर लेते हैं। पास में खड़ा एक लड़का बुरी तरह इस बच्चे को डांट रहा होता है और कहता है कि अब मैं इसे नहीं छोड़ूंगा, इसीलिए मेरे बॉस की बहुत गंदी हालत कर दी है। उसकी माँ कहती है कि तुम मेरे बच्चे को छूना मत और सामने खड़ी हो जाती है। बच्चे का पिता भी लड़ाई करने के लिए तैयार था कि अचानक कुछ लोग इन दोनों को पकड़ लेते हैं। वह लोग इस बच्चे को मारने वाले थे कि इतने में इन लोगों का बॉस वापस में आता है। उसके गंजे सर पर बहुत सारे बाल आ जाते हैं और उसका रूप पूरा बदल जाता है। वह इस बच्चे की ओर देखकर बोलता है कि इसकी शक्तियों के कारण ऐसा चमत्कार हुआ। कहानी का अगला हिस्सा देखने